आईपीएल खेलने वाले दो ऐसे खिलाड़ी जिनकी आईपीएल की टोटल अर्निंग देखकर दंग रह जाओगे, क्योंकि इन दोनों प्लेयर ने 6-7 सीजन खेले हैं और उनकी आईपीएल अर्निंग में जमीन आसमान का फर्क है। पहले बात करते हैं सैम करन की, जो कि ऑलराउंडर हैं और आईपीएल में पंजाब की ओर से खेलते हैं। इन्होंने टोटल आईपीएल से अर्निंग की है 55 करोड़ रुपए, वो भी मात्र 6-7 सीजन में। वहीं दूसरी ओर है केकेआर टीम के विस्फोटक बल्लेबाज रिंकू सिंह, जिन्होंने टोटल अर्निंग की है 4.5 करोड़ रुपए और यह भारतीय प्लेयर हैं। आईपीएल की टीमें अपने देश के हीरे जैसे प्लेयर को छोड़कर विदेशी प्लेयरों पर पैसा पानी की तरह बहाती हैं और वह वैसा प्रदर्शन भी नहीं करते हैं। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे, प्लीज कमेंट करके जरूर बताना।